तो दोस्तों पेंट करने से पहले आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखने को आपको मिलेगा। और पेंट हो जाने के बाद आप देख सकते हैं हम लोगों ने कैसा लुक दिया है पेंट हो जाने के बाद। दोस्तों ऐसा वीडियो देखने के लिए प्लीज़ एंड तक देखें। दोस्तों हम पेंट करने से पहले जो हेडलाइट होता है उस पर पेपर से कवर कर लेते हैं ताकि उस पर पेंट का स्प्रे ना पड़े। और साथ में